हाँ जी, क्या नाम है ये आपका? मेरा नाम आशु है। आशु जी, आप कहाँ के रहने वाले हो? हम दिल्ली के रहने वाले हैं। ओके। आशु जी, क्या दिक्कत थी पहले आपको? मेरे को बहुत ज़्यादा खांसी थी। कितनी देर से? 1 साल से। 1 साल से। हम्म। ओके। तो फिर आपने इसका इलाज नहीं करवाया था पहले? नहीं, मैंने बहुत सारी लिक्विड वाली दवाई पी थी पर मेरे को आराम नहीं आया। अच्छा, काफ़ी डॉक्टर से आपने दवाई वगैरह ली है? यस। ओके। तो फिर आपने अभी ये एमाजस्ट यूज़ किया? यस, एमाजस्ट यूज़ की है। ओके। तो इससे क्या फ़र्क पड़ा आपको? मेरे को बिल्कुल खांसी नहीं आती है। कितने दिन यूज़ किया इसको? मैंने 2 दिन ही बस यूज़ किया। सर 2 दिन से ठीक हो गया आप? यस। ओके। तो आप हमारे जो नए दर्शक हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे, उनको क्या सलाह मैं देना यही चाहेंगे? रेकमेंड करना चाहूँगी कि ये सब लें और जो भी आपको दिक्कत है वो सब सही हो जाएगी। ओके। आपको इसको खाने से इसको पीने से आपको कोई लग रहा है कि इसमें फ़र्क पड़ रहा है आपको? यस। ओके, ठीक है, थैंक यू।